हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एम व्लॉग्स। तो जय हिंद, जय महाराष्ट्र। कैसे हो आप सब लोग? आज है गोवा में सेकेंड डे। तो आज ये रूम पे आए थे हम, आपको रूम दिखाता हूँ। चलो आइए देखते हैं। सो गाइस, तो ये है आज की रूम हमारी। हमने वो फार्म हाउस छोड़ दिया, हमने वो विला छोड़ दिया क्योंकि अबे बहुत एक्सपेंसिव भी था और वैसे भी हमें आज रहना नहीं है क्योंकि आज सिर्फ रात को सोने के लिए आने वाले हैं। यहाँ पे सिर्फ सामान डालने के लिए आए थे। तो हमने 4 लोगों का ले लिया है क्योंकि 4 लोगों के लिए कल का जो हमारा जो विला था 4 लोगों के लिए 3.5 में जा रहा था एक दिन का। तो ये 1800 में है एक दिन का 4 लोगों का। तो हम सिर्फ सामान रख रहे हैं, हम पूरा दिन बाहर घूमने वाले हैं। इसकी वजह से फिर एक अच्छा होटल है, देख सकते हो। ये भी कल का ही मस्त था, वो थोड़ा एक्सपेंसिव था क्योंकि हमें आज सिर्फ घूमना है। तो चलो चलते हैं, ये रूम देख लो बहुत सही है। यहाँ पे 2 है बेड, यहाँ पे 2 बेड है। तो चलो। तो हे गाइस, तो हम अभी निकलने वाले हैं। जस्ट हम नीचे आए थे सब जन, अभी जा रहे हैं हम खाना खाने के लिए। प्रतीक डोंगरे। A few inches later. सो गाइस, तो हमने अभी जस्ट खाना खाया है, बहुत पेट भर गया। एरिया से खा लेते हम बस, कल रात से कुछ नहीं खाया था। अभी दोपहर के 3 साढ़े 3 हो गए। तो अभी जस्ट ये देखो, ये ऑर्डर में हमने खाना खाया था। तो हम अभी ना बोंडला जा रहे हैं, जो यहाँ से 50 किलोमीटर दूर है। तो बस मज़ा आएगा अभी ट्रिप में। बस चलो शुरू करते हैं हमारा ट्रिप। हम यहाँ से अंदर आए, तो अभी यहाँ नीचे जा रहे हैं हम। देख सकते हो पूरा जंगल है नीचे, तो पूरा जंगल है। तो ये चलते हैं नीचे। तो फाइनली गाइस, यहाँ हम पहुँच गए हैं क्योंकि हम वहाँ पे जाने वाले थे। तो नाम याद नहीं आ रहा फिलहाल में, जहाँ हमने आप बताया आपको। अपने बच्चे तो कोई दिखाई नहीं दे रहे, लगता कहीं चले गए। अब मुझे ढूंढना पड़ेगा उनको, कहाँ गए होंगे। वैसे भी वो आप पे वाटरफॉल है, तो बहुत मज़ा आ रही है एक्चुअली। तो क्योंकि खाना खाया उसके बाद हमारा प्लान तो कोई और था, मतलब अराउंड 50 किलोमीटर्स था। तो इसकी वजह से हम नहीं जा सके क्योंकि उसका बंद होने का 5 बजे था, और पॉसिबल ही नहीं था कि 5 बजे तक उससे पहले पहुंच जाए। इसके लिए हम फिर सोचा हमने कि चलेंगे कहीं और। तो फिर यहाँ आ गए वाटरफॉल देखने। बहुत मज़ा आया, मतलब फुल बारिश में गाड़ी चलाते हुए आए हम, क्योंकि अभी गिल्ले हो गए, सूख भी गए थोड़े से। चलो क्या ये यहाँ पे देखो, ये मिल गया मेरे को पंटर लोग अपने भाई। आइए शुरू करते हैं फिर अपना एंजॉय। कुठला फॉल्स आहे आपला? हरवळे फॉल्स। दिस इज हरवळे फॉल्स। याला हरवळे फॉल्स बोलतात किंवा हरवलीम फॉल्स सुद्धा बोलतात। ओके बॉस, अपने मंदिर कहाँ गए, हम किधर है?
मारतो हो 1 2 3 गो काढलं रे 1 2 3 गो फाइनली अभी निकल रहे पानी पी रहे और थक गए ऊपर आते थे रब्बा को मज़ा आया होगा पक्का मज़ा आया होगा आपको कि बहुत सही दबदबा है और तो और बारिश चली ऊपर से फुल एंजॉय पानी पी रहा हेलो रे चलो चलते अभी यहाँ से भी चलते मिलेंगे नेक्स्ट स्टॉप पे बाय 2,000 years later. O'clock midnight. तो वहाँ पे बीच है, यहाँ पे हम खाना खाने के लिए बैठे हैं। यहाँ पे हम खाना खाने के लिए बैठे हैं। ये सामने बीच है। तो बाय गाइस, लव यू।